हेलो गैस, ये है आपका चैनल विकी के व्लॉग। तो गैस, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। हम जा रहे हैं सैंडी मामा के साथ आज रायपुर, कैपिटल ऑफ सीजी। तो गैस, बने रही हमारे साथ। अभी तो रात के 4:18 हुए हैं, तो अभी तो मैं व्लॉगिंग स्टार्ट नहीं करूँगा। तो गैस, मिलते हैं फिर मॉर्निंग में। तो अभी हम पहुँचे हैं लखनपुरी, कांकेर पार हो चुके हैं और अभी उजाला हो रहा है, तो सोचा मैं कि ब्लॉग स्टार्ट कर दूं। सो हमको जल्दी पहुंचना भी है रायपुर, तो चलो फिर। सो गाइस, चलो स्टार्ट करते हैं फिर रायपुर की जर्नी हमारी। There's no doubt, gotta get out of this small town. You took my heart from me. तो दोस्तों, अभी हम पहुंचने वाले हैं राजा राव पठार। यहाँ रोड जो है काफ़ी स्ट्रेट है, तो इसलिए आप गाड़ी का टॉप नहीं पता कर सकते हो क्योंकि खाली रहती है रोड। तो ट्राई करके देखते हैं हम बीच भी कितना जाती है। Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting it, waiting for another year. 25 Know the score, we've been here once before. और कितना भाग किया देखते हैं। 127, 29, 30, 32। मुझे लगता है दोस्तों कि ये जो है, अभी हम इस फिल्म के साथ हैं इसलिए 130 गई, वरना अगर मैं सिंगल इसको राइड करता तो मुझे लगता है कि ये अच्छा जाती। 145 को तो क्रॉस कर ही जाती है। वेट का भी इसमें क्या है इफेक्ट होता है। तो अभी बजे हैं टाइम 7:30, तो हो ही गए होंगे। तो वैसे काफ़ी जल्दी पहुंच गए हम। और अच्छी खासी धूप है, अब धूप निकली तो अच्छा लगा। मुझे तो बहुत ठंड लग रहा था। क्या है, मैंने कल ही वैक्सीनेशन करवाया अपना फर्स्ट डोज, तो मेरे को थोड़ा हेडेक और क्या ही बताऊं, पूरा बॉडी पेन हो रहा है। चलो कोई नहीं, फिर भी। और ये हम पहुंच गए रायपुर शहर, 10 किलोमीटर, जो कि बस स्टैंड आता है। तो चलो, सैंडी मामा का टाइम भी हो रहा है एग्ज़ाम का।
बाप रे, मतलब कि भाई और हम अगर जाते नहीं आगे तो भाई वो तो दबाई दे देता हमको। तो यहाँ से हम लेंगे अब लेफ्ट। यही दिक्कत रहता है यार, मुझे ना बताऊं, जानवरों से बहुत डर लगता है यार जब ये रोड पे रहते हैं। तो क्या ही बताऊं, कोई भरोसा नहीं रहता, कोई ठिकाना नहीं रहता है कब सामने आ जाए गाड़ी के, बाइक के। इसलिए मैं तो कहता हूँ कभी भी देखें आप तो कुत्ते, बिल्ली, बकरी, बैल, गाय रोड पर ही तो आप इससे आप भी सेफ रहोगे और वो भी सेफ रहेंगे। Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, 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 I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. तो गाइस ये है हमारा BMW शोरूम। हमारा नहीं, आपका। अगर आपके पास इतना बजट है, खरीद सकते हैं आप BMW बाइक या कार, तो बिल्कुल आइए। तो अभी हम आगे से लेफ़्ट मुड़ेंगे, बट कहाँ से मुड़ेंगे वो तो संडी मामा जानता है, उनको मैप पता है, मैप देख रहे हैं। मामा बताओ कहाँ से? यहीं से मामा? तो यहीं से मुड़ने वाले हैं हम लेफ़्ट। तो लेफ़्ट मुड़ गए। तो चलेंगे इधर से चलेंगे। देखते हैं किधर ले जाता है।
किधर? राइट broken hearts and stuck राइट है ना? fights. Turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I What wanna mean? run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. चलो फिर हम चलते हैं चलते हैं चलते हैं। Feels like I hate all this वाह, overthinking. कभी उम्मीद ओ तेरी तो ये क्या ब्रेकर था, बाप रे।